First Year English, Chapter 2, Clearing in the Sky, Arthur, Jack Stewart, English Text and Urdu Translation, Part 4. I plowed this mountain with the cattle the first time it was ever plowed. पहली मर्तबा जब भी इस पर हल चलाया गया, मैंने इस पहाड़ पर मवेशियों के साथ हल चलाया. And we raised more than a barrel of corn to the shock. और हैरत की बात है, हमने एक ड्रम से ज्यादा अनाज पैदा किया. That was why I came back up here. I went back to our youth. इसी वजह से मैं वापस यहाँ आया. मैं अपनी जवानी में वापस गया. And this was the land left like that was. और ये वही ज़मीन थी जो ऐसे रह गई थी. And Jesse almost bragged. Regardless of my 3 score years and 10, I plowed it with the mule. और जैस वो दोबारा फख्र से बोले, मेरे 30 साल के बावजूद मैंने इस पर हल चलाया. मैंने एक खच्चर के साथ इस पर हल चलाया. I have with just a little help done all the work. मैंने थोड़ी सी मदद के साथ सारा काम किया. It is the land your mother and I used to farm here when I brought my gun to the field and took home a mess of fox squirrels every evening. ये वो ज़मीन है जहाँ तुम्हारी अम्मी और मैं काम किया करते थे, जब मैं खेतों में अपनी बंदूक लेकर आता और हर शाम को बहुत सी लूमड़ गिलहरियाँ घर ले जाता. I looked at the vast mountain slope below where my mother and father farmed. मैंने नीचे पहाड़ी ढलवान को देखा जहाँ मेरे अम्मी और अब्बू बाड़ी खेती किया करते थे. And I could remember years later when they farmed this land. और मैं कई साल बाद याद कर सकता था जब वो इस ज़मीन पर खेतीबाड़ी करते थे. It was on this steep slope that my father once made me a little wooden plow. इस तेज ढलवान पर मेरे अब्बू ने मुझे एक दफ़ा एक छोटा सा लकड़ी का हल बनाकर दिया था. That was when I was 6 years old and they brought me to the field to thin corn. ये उस वक्त की बात है जब मैं 6 साल का था और वो मुझे अनाज की छिदराई के लिए खेत में लाए थे. I lost my little plow in a furrow and cried until he made me another plow. मुझसे एक खाल में मेरा छोटा हल गुम हो गया था और मैं उस वक्त तक रोता रहा जब तक उन्होंने मुझे एक दूसरा हल बनाकर नहीं दिया. But I never loved the second plow as I did the first one. लेकिन दूसरे हल से मुझे कभी भी इतनी मोहब्बत नहीं थी जितनी के पहले हल से थी. Now to look at the mountain slope grown with tall trees, many of them big enough to have been sawed into lumber at the mill. अब इस पहाड़ी ढलवान को देखना, लंबे दरख्त उगे हुए, इनमें से कई इतने बड़े के मिल पर आरे से काटे जा चुके थे. It was hard to believe that my father and mother had cleared this mountain slope and had farmed it for many years. इस बात पर यकीन करना मुश्किल था कि मेरे अब्बू और अम्मी ने इस पहाड़ी ढलवान को साफ किया था और कई साल तक इसको काश्त किया था. For many of the trees were 60 feet tall and the wild vine had matted their tops. क्योंकि बहुत से दरख्त 60 फीट लंबे थे और जंगली बेल ने इनके सिरों को आपस में मिला दिया था. एंड यस ही ऑलमोस्ट विस्पर्ड, द डॉक्टर्स टोल्ड मी टू सिट स्टिल एंड टू टेक लाइफ इजी. आई कुडंट डू इट, आई हैड टू वर्क. और यस उन्होंने करीब करीब सरगोशी की. डॉक्टरों ने मुझे बताया कि आराम से बैठूं और जिंदगी को आसान लूं. मैं ये नहीं कर सकता था, मुझे काम करना था. I have to smell this rich loam again. This land is not like the land I had to build to grow alfalfa. This is the real land. मुझे दोबारा इस जरखेज मट्टी को सूंघना था. यह जमीन उस जमीन की तरह नहीं है जो मुझे घास उगाने के लिए तैयार करना पड़ी. यह असली जमीन है. It is the land that God left. I had to come back and dig in it. ये वो जमीन है जिसको खुदा ने छोड़ा. मुझे वापस आना था और इसको खोदना था. आई हैव टू स्मेल इट, सिफ्ट इट थ्रू माई फिंगर्स अगेन. मैंने इसको सूंघना था और दोबारा अपनी उंगलियों से गुजारना था.
And I wanted to taste yams, tomatoes and potatoes grown in this land. और मैं इस जमीन पर उगे हुए कचालू टमाटर और आलू चखना चाहता था. From this mountain I looked for in every direction over the rugged hills my father and mother had cleared and farmed corn, maize and cane. इस पहाड़ से मैंने हर तरफ संगलाख पहाड़ियों को देखा जिनको मेरे अब्बू और अम्मी ने साफ किया था और गल्ला मकई और गन्ना काश किया था. The one slope they hadn't cleared was the one from which my father had cleared his last small patch. एक ढलवान जो उन्होंने साफ नहीं की थी वो थी जिससे मेरे अब्बू ने अपना आखिरी छोटा सा किता साफ किया था. I followed him from his clearing in the sky down a new path to where the deep valley below. मैं बुलंदी पर इनके किते से एक नए रास्ते पर उनके पीछे नीचे गहरी वादी में आया. But why do you have so many paths coming from the flat up the second bluff? I asked since he had promised that he would explain this to me later. लेकिन आपने हमवार जमीन से दूसरी चढ़ाई तक इतने रास्ते क्यों बनाए? मैंने पूछा क्योंकि उन्होंने वादा किया था कि वो बाद में मुझे वजाहत देंगे. Oh yes, he said. Early this spring, I couldn't climb straight up the steep path. Oh हाँ, उन्होंने कहा इस मौसम बहार के शुरू में मैं ढलवानी रास्ते पर सीधा ऊपर नहीं चढ़ सकता था. That was when the doctors wouldn't give me a week to live. ये उस वक्त की बात है जब डॉक्टर मुझे जिंदगी का एक हफ्ता भी नहीं दे रहे थे. I made a longer, easier path. So I wouldn't have to do so much climbing. मैंने एक लंबा आसान रास्ता बनाया ताकि मुझे ज्यादा चढ़ना ना पड़े. Then as I got better, he explained, I made another path that was little steeper. फिर जैसे मैं बेहतर हुआ उसने वजाहत की मैंने एक दूसरा रास्ता बनाया जो कि थोड़ा ढलवान वाला था. And as I continued to get better, I made steeper paths. जैसे जैसे मैं बेहतर होता रहा मैंने ज्यादा ढलवान वाले रास्ते बनाए. दैट वॉज वन वे ऑफ नोइंग आई वॉज गेटिंग बेटर ऑल द टाइम. ये एक तरीका था जानने का कि मैं इस सारे अरसे में बेहतर हो रहा था. आई फॉलोड हिम डाउन द पैथ दैट वाउंड दिस वे एंड दैट थ्री टाइम्स द लेंथ ऑफ द पैथ वी हैड क्लाइम्ड. मैंने एक रास्ता जो कि इर्द गिर्द बल खाता था पर नीचे की जानब उनका ताकुब किया इस रास्ते से तीन गुना लंबा जिस पर हम ऊपर चढ़े थे.